लो भाई, आज हम फिर आ गए गप्पू भैया की दुकान में गप्पू भैया को तंग करने। देखा तो गप्पू भैया एंटीक क्लॉक रिपेयर कर रहे हैं यो यो हनी सिंह वाले स्टाइल में, और मुझे बताने लगे देखो इस घड़ी में कितनी प्यारी प्यारी चीज़ें। हमने बोला क्या है इसमें, तो खिड़की खोल के दिखाने लगे। भाई साहब इसका डायमंड तो बड़ा चमक रहा था यार, ये पूरी लकड़ी की घड़ी है यार, इसको बड़ी प्यारी दिख रही है भाई साहब ये तो। हमने पूछा और क्या क्या फीचर है भाई, फीचर वीचर तो कुछ बताया ना। कहने लगे इसको ध्यान से देख, इसका कांटा कैसे घूम रहा है। हमने कांटे को देखा यार, 2-3 बार फोकस मारा, बड़ा ही प्यारा कांटा था यार, एकदम चमक रही थी घड़ी। आपके घर में ये क्लॉक है तो हमें कमेंट करें।